क्या आप सोते में खराटों की वजह से परेशान हैं और अपनी बाकी मानदा फैमिली को भी परेशान करते हैं? तो आपका ये मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। वो आसान टोटका ये है कि खराटों वाले लोग सोने से पहले नाक के दोनों नथनों, दोनों सुराखों में 3-3 कतरे खालिस देसी घी के डाल लिया करें। इंशाल्लाह चंद ही दिनों में आपका ये मसला हल होता जाएगा और आप सुकून की नींद सोएंगे, जबकि आपकी बाकी मानदा फैमिली जो कि परेशान थी उसकी परेशानी इंशाल्लाह हल हो जाएगी। आप अमल करें और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।